एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली 22 तारिख उत्तर ओडिशा में प्रबल वर्षार संभावना रही। बिगड़ी पारे बालेश्वर और मयूरभंजर स्थिति। तेज आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा के सब जिला वार्निंग जारी होती एवं आगामी दिन में ओडिशा के सब जिले में अधिक मात्रा वर्षार संभावना रही। वीडियो में संपूर्ण अपडेट पाइपर। पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहां पर न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे। तबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली आसंता 22 तारिख उत्तर ओडिशा रे प्रबल वर्षा होई पारे। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और संलग्न पश्चिम बंग में 22 तारिख में लघुचाप सृष्टि होवार संभावना रही। यह प्रभाव में 24 तारिख जाए प्रबल वर्षा हेब बोली पाणीपाग विशेषज्ञ शरद कुमार साहू सतर्क कराइछन्ते। पुणी वर्षा हेले बालेश्वर और मयूरभंजर बन्या स्थिति बिगड़ी पार आशंका रही। से जलवायु और परिवेश केन्द्र निर्देशक डॉक्टर शरद कुमार साहू पूर्वानुमान करी कहिसन्ते एहा। तेबे एबे कौनसी सिस्टम नाही, सक्रिय थिबा मौसमी वायु प्रभाव में विभिन्न स्थान में वर्षा हेउछि। तेबे आसंता 22 तारिख में पुणी लघुचाप सृष्टि हेब। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और संलग्न पश्चिम बंग में हेबाकु जाउथिबा एक लघुचाप प्रभाव में ओडिशा रे प्रबल अति मात्रा वर्षार संभावना रही। स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर अथवा SRC सूत्रରୁ ମିଳିଥିବା सूचना अनुसार बालेश्वर सुवर्ण रेखा और जलका नदी रे जलस्तर विपद संकेत उपरे प्रभावित होउछि, किंतु जलस्तर क्रमशः कमिछि। बन्यारे बालेश्वर जिलार बालियापाଳ और बस्ता और भोगराई ब्लॉक रे तलिया अंचल अधिक क्षतिग्रस्त होइछि। जिलार 6टी ब्लॉक रे बन्या परिस्थिति होइछि। 141 गाँव रे 35,654 लोक क्षतिग्रस्त होइछन्ते। बन्या अंचल 11,632 जन को उद्धार कर जाइछि। मयूरभंज जिलार 101टी गाँव रे 2,035 जन प्रभावित होइछन्ते। बन्या फसी रहितिबा 1,603 जन को सुरक्षित भावे उद्धार कर जाइछि। सेपरि 334टी घर क्षतिग्रस्त होइछि। बालेश्वर और मयूरभंज जिलार जिलापाल मानकु आउरी 24 घंटा सतर्क रहिबाकु निर्देश दिया जाइछि। सेबळी केन्दुझर जिलार 5टी ब्लॉक रे 1160 जन को और सुंदरगढ़ जिलार 153 जन को बन्या प्रभावित होइछन्ते। सेतिपई एही सब जिला पई वार्निंग जारी करछि आंचलिक जलवायु केन्द्र। तेबे आपण माने के जिल्लारु हम वीडियो को देखुछन्ती, आपनक अंचल रे जलवायु खबर केउ भली रहिछि वीडियो रो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणाइबे। तेबे यहा थिला आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपण मानको भल लागि थाए ताले वीडियो को लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा शेयर करंतु। जदि हम चैनल रे आपण न अछन्ते प्रथम थ्रो पय हम चैनल रे आपण वीडियो देखुछन्ती ताले चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहां पर न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट मिलन ओडिशा।